अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा भाई अजमल शाह तुम वेख रहे हैं अजमल टीवी हासिलपुर। तो जनाब भाई भाइयों से माशाल्लाह टोटल 5 जानवर लैके आए माशाल्लाह 5 और जनाब 4 जेडे गबड़े पे 4-4 महीने के पट्ठे पे और उस अलावा जनाब माशाल्लाह एक बकरी है जिन्हें तले जनाब 2 बच्चे एक नार ते एक मादी। वो भी जनाब मैं तुम्हें तसली ना चेक करे ना तो बिल्कुल ही मुनासिब रेट है जनाब आज जानवर लैके आए हैं, बिल्कुल मुनासिब रेट है। तो वीडियो एंड तक देखना है तो जिन्हें दोस्त हाले तो अजमल टीवी सब्सक्राइब नहीं किया साढ़े चैनल सब्सक्राइब कर दियो, नाल घंटी भी दबाओ ताकि हर इस तरह की नवी तो नवी वीडियो जनाब तुहाडे तक सब तो पहले पहुँचे। तो जनाब कोशिश होती है कि भाइयों तो अच्छे भाइयों को यानी कि अच्छे तो अच्छे जानवर लैके आवे ताकि जेड़ा भी पसंद करे जेड़ा भी एक रखे 2 रखे जनाब अच्छी चीज़ होवें। तो जनाब पहले नंबर पर पाठ चेक करो, मुँह जनाब एक दांद हो यानी कि 2 दांद की अलामत है, यानी कि एक दांद कड्डा एक दांद जी नहीं कड्डा जनाब बिल्कुल पहले बारे च। तो माशाल्लाह बहुत ही आउट क्लास माशाल्लाह पाठे जनाब 100% माशाल्लाह जनाब पाठे। ये तसलीना मेरा बिरा चेक कर सकते हैं, मैं तुम तसलीना जानवर चेक करा रही हूँ। तो इंशाल्लाह उस बाद तुम मुँह भी चेक करा देना, बिल्कुल 4 महीने की क्रास है। तो बिल्कुल जनाब माशाल्लाह तोता फेस है, जालर चेक करो बेहतरीन। तो सफ़ेद अक्स माशाल्लाह बिल्कुल है चेक करो नकौड़ा देखो जनाब बिल्कुल तोता फेस मुँह पटे। आ जनाब देखो एक दांद कड्डा दूआ दांद यानी कि कट रही है, यानी कि 2 दांद कह सकते हैं तुम। तो हवाना भी जनाब माशाल्लाह चेक करो बिल्कुल लंबे थना बेहतरीन बड़ा माशाल्लाह प्यारा हवाना जनाब पहले बारे चेक करो। हमेशा अच्छी चीज़ा तो मुनासिब रेट होंगे अजमल टीवी को जनाब। इंशाल्लाह तुहानू जेड़ा भाई भी खरीदना चाहता बिल्कुल तुहानू जनाब रेट भी दसने हैं। तो पहले नंबर पर चेक करो, उस बाद जनाब तुम दूए चेक करा देने। तो जनाब दूए नंबर पर है पहले पाठे, ये भी माशाल्लाह पहले बारे से जनाब सफ़ेद अक्ख बेहतरीन जनाब क्वालिटी माशाल्लाह आ चेक करो मेरा भाई, ये भी बिल्कुल जनाब तैयार है। आ जनाब माशाल्लाह फेस चेक करो सफ़ेद अख मुँह पट्टे। ये तकरीबन जनाब छिगी हुई खड़ोती है, 6 दांत हुई खड़ोती है, बाकी गारंटी होती 6 दांत जनाब। आ देखो माशाल्लाह चिड्डा भी बना रही। तो जनाब पाठ की माशाल्लाह लंबाई बेहतरीन है ज़बरदस्त माशाल्लाह पाठ है, मुँह 6 दांत पे। ये भी जनाब माशाल्लाह 4 महीना दी है, बाकी तुम लाया 3 नंबर लाया। तो 3 नंबर जनाब माशाल्लाह सफ़ेद पाट सफ़ेद मक्खी जी ने जनाब आगे चिट्टी आके जनाब ये भी 4 महीने की कन्फर्म करा से। तो मुँह जनाब ये भी तकरीबन 6 दांत हो खलोती है। क्यों है गलत बयानी नहीं कही जाती, क्यों होवे 6 दांत तुम 4 दांत कह देवी या होवे 6 दांत 2 दांत कह देवी है, जी गल उसी साफ सुथरी हो सी ऐ सफ़ेद अखें। तो बाकी माशाल्लाह शाम कर दो चंगिया बकरियाँ माड़िया सन मुँह पट। आ जनाब 6 दांत हो खलोती है। आ जनाब माशाल्लाह बाकी हवाना चेक करो बेहतरीन माशाल्लाह पहले बारे से यही पाठ है माशाल्लाह। ये जनाब 3 नंबर पे आ गए। तो जनाब 4थे नंबर पे आ पाठ आ गए माशाल्लाह, ये भी सफ़ेद आके जो जनाब मुँह ये भी 6 दांत है जनाब बिल्कुल फुल से आदि पाठ है। आज आज 4 पट्ठा जेडे माशाल्लाह चारे सफ़ेद अखे चन माशाल्लाह। तो बाकी जनाब तुम एक और गल दस भी ये जनाब 6 दांत मुँह है। तो दूए सूए च पहले सूए नहीं ने जनाब दूए सूए च पहला सूआ सूई हुई है, तो दूए सूए जनाब माशाल्लाह इन्हें चेक करो। आ जनाब बाकी फेस चेक करो सफ़ेद अखा जे मुँह पटे। ये जनाब 6 दांत बल्कि 8 दांत भी 8 दांत हो खलोते जनाब बिल्कुल 8वां दांत काट ताजी रही है, लेकिन 8 दांत मुकम्मल हो खलोती है दूए सूए जनाब है। हवाना भी जनाब चेक करो। ये जनाब 4 पट्ठा आ गए जेड़े माशाल्लाह जनाब गबड़े हूँ तुम एक बच्चा नहीं चेक करा दे इन्हों का रेट दस देवा कि जनाब किन्ना। तो बाकी जनाब माशाल्लाह पट्ठा फुल से आदि माशाल्लाह बढ़िया बकरियां हैं। जनाब आखिरी नंबर पर पाठ आ गए जनाब ये मुँह 6 दांत है जनाब इस टाइम 6 दांत हो 2 बच्चे ने तले 2 महीना दे और दोबारा भी जनाब बिल्कुल क्रॉस होने वाली आजकल तो इंशाल्लाह क्रॉस भी हो जासी। तो बकरी माशाल्लाह 6 दांत मुँह पे तुम मैं तसली वो भी चेक करा दे, इन्हों का रेट भी दस देना जनाब। बाकी इसका फेस जनाब चेक कर लो मुँह पटे। आ जनाब 6 दांत टोटल है, तुम गिनती भी कर सकते हैं, बाकी गारंटी भी हो सी इंशाल्लाह। यानी कि 8 दांत नहीं हुई, 8 दांत तकरीबन महीने 2 बाद दोबारा यानी 8 दांत हो सी, लेकिन आज ही माशाल्लाह 6 दांत ही कड़ोती है। तो आ चेक करो बाकी तो हवाना माशाल्लाह बड़ा ही प्यारा है। आ चेक करो माशाल्लाह। आ जनाब माशाल्लाह बैक साइड। आ जनाब माशाल्लाह 2 महीना के बच्चे जनाब। आ पाठे जनाब मादी सफ़ेद आखे जनाब। और आ जरा जनाब बकरा है ये जनाब मक्खी चीना माशाल्लाह बकरा है जनाब लंबे कन्ना जनाब। ये 2 महीने के बच्चे हैं जनाब, छड़ दियो दूध पीवन दियो। आ चेक कर सकते हैं जनाब बकरिया के बच्चे दूध भी पवा रही है। तो जनाब मैं तो रेट दस जेडे गबना पट्ठे पे अगर जरा 4 कट्ठियां ली सी जनाब
तो उन्होंने 28,000 लग जा सी यानी चारां का। अगर तुम ले सो ना यानी अलग अलग तो उन्होंने जनाब किसी का रेट ज़्यादा भी है किसी का घट भी है, वो भी इंशाल्लाह तुम प्यार मोहब्बत करके दसते सो। तो जो बकरी ली सी जनाब 42,000 बच्चा समेत, जनाब बकरी का रेट 42,000 जनाब बच्चा समेत। ये दोबारा भी क्रॉस होने वाली है इंशाल्लाह, तकरीबन बहुत जल्द दोबारा ही क्रॉस हो जैसे बच्चे भी माशाल्लाह जनाब बिल्कुल तैयार एक्टिव बच्चे माशाल्लाह। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, तो कमेंट्स करके ज़रूर दसना है कि जनाब ये वीडियो किस तरह लगी है। शुक्रिया।